अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है। उम्मीद करदा इस गुमान नाल इस अमर नाल कि तुसी सारे दे सारे मुसलमान अल्लाह दे हुक्म फजल नाल सारे ठीक हो सो और अपनी अपनी ज़िंदगी अच्छे तरीके नाल और खुशगवार तरीके नाल गुजारन दी कोशिश कर रहे हो सो। मैं वाक की है तकरीबन 1 घंटा। अज मेरा दिल कर गया कुदरती हूँ कि मैं अज अपनी शुगर नू DHQ विच चेक करावां। वल्ला बा खुदा दोस्तों, जिस टाइम मैं चेक कराई है शुगर तकरीबन 1 महीने तो बाद मेरी शुगर खाली पेट निकली ने तकरीबन 106। ठीक है जी, जबकि वाक तो पहले मैं अपनी शुगर तकरीबन चेक करांदा तो वो होंदी आई 220 230 250 तक, लेकिन मैं अपनी वाक नू तेज़ कर दिता। अल्हम्दुलिल्लाह अज मेरी शुगर 106 है खाली पेट। किस वजह तो? सिर्फ वाक करने की वजह तो दोस्तों वाक बड़ी ज़रूरी है, इंसान वास्ते बहुत अच्छी है। मेरे ख्याल हर बंदे नूं ही करनी चाहिए। मैं मकान तो आया, अल्हम्दुलिल्लाह मकान तकरीबन 2 दिन का काम बकाया रह गया। उस तो बाद इंशाअल्लाह शटरिंग हो जानी है और उस तो बाद इंशाअल्लाह तुसां दोस्तां भरावां दी दुआवां नाल अल्लाह दी मदद नाल लैंडर हो जाना। मैं आख्या आया तो उ'यां वाक करन तो बाद तो अपने दोस्तां भरावां नूं ये नज़ारा करा दिया। दोस्तों मेरी जिहड़ी आखिरी गल होंदी है वो कईयां नूं अच्छी भी लगदी है, कई उसनूं फॉलो भी करदे और मैनूं कमेंट्स भी आउंदे कि असीं अपनी मेहनत और कोशिश इस नूं नहीं छोड़ना। असां सिर्फ 2 ही काम करने, एक मेहनत और एक कोशिश। उस तो बाद असां वो सिला उस को लैना। ठीक है, बस। और बस नहीं गई पूरी रानी दोस्तों मैं सुन दस्या ना कि मेहनत और कोशिश ये नहीं छोड़नी अस। ए 2 काम तुसी देखते पे हो अल्लाह के हुक्म नाल मैं हर काम में आप शामिल होना और तुसी खुद ऑन ग्राउंड देखते पे हो कि इसनूं मेहनत आते हैं, इनू कोशिश आते। ठीक हो गया। सारे दोस्तों भरावां अपनी मेहनत और कोशिश ए नहीं छोड़नी। ठीक है, मेरा हर वीडियो में मेरा ये पैगाम होता कि मेहनत और कोशिश, बाकी उदा सिला सानू किस देना उस, बस। ठीक है। चल चलती चलती जी दोस्तों देख रहे हो कि मेरे वास्ते कोई मुश्किल काम नहीं है। प्रैक्टिकली वल्ला बाखुदा मेरा पसीना तुम देख सकते हो। मैं हर वीडियो च पैगाम देना कि यार मेहनत और कोशिश वल्ला बाखुदा तुम यह काम दो नहीं छड़ने। इस तो बाद तुम अपना आप देखना कि अल्लाह ताला दी ज़ात तुहाडे ते मदद कितनी करती है, तुहाडी सपोर्ट कितनी होती है। लेकिन असा 2 काम करना है, मेहनत और कोशिश, बस। उत्ता करना ही और हल्का नहीं
ग्रुप लो खड़ा कॉल ले फोन अच्छा उन्हें क्या था ना कि तू तो रखा है मॉल जा